They won't shoot me down soon. They think gonna sleepless night. Try to catch me howling at the moon. तो वेलकम बैक गाइस। आज हम एक नए वीडियो के साथ आए हैं। मैंने एक प्रोडक्ट परचेज की है, मैजिक ईगल की कीबोर्ड जो RGB के साथ पैटर्न लाइट्स के साथ आई है। तो मैंने उसका थोड़ा सा रिव्यू किया है, आज आप जरूर देखिएगा वीडियो। Why I replaced my keyboard? मैंने अपना कीबोर्ड क्यों रिप्लेस किया और उसके बदले में कौन सा कीबोर्ड लिया आज मैं आपको बताने वाला हूँ। और इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, बट फिर भी आज मुझे मेरा पार्सल मिल चुका है Amazon के थ्रू। थैंक यू। और मैं आपको बताऊंगा मेरा कौन सा कीबोर्ड है, why I ordered this keyboard। So आज मैंने हैविट मैजिक ईगल का कीबोर्ड लिया है और एक कीबोर्ड के रिस्पॉन्स रिव्यू इतने अच्छे हैं और काफ़ी मैंने इसको पर्सनली भी यूज़ किया है बहुत पहले। सो इसलिए मैंने ये कीबोर्ड को बाय किया है। और इस कीबोर्ड की खासियत है, इसमें आपको 8 कलर लाइट मिलेगी विद डिफरेंट पैटर्न्स। सो आज इसका हम अनबॉक्सिंग करते हैं और थोड़ा सा रिव्यू करेंगे। और आप एज एन एडिटर हो, फोटोग्राफर हो या फिर कोई भी आप टाइपिस्ट हो, सो आपके लिए कीबोर्ड मुझे लगता है उतना ही बेहतरीन। आपको काम करने में मजा आएगा, गेम खेलने में मजा आएगा। तो इस कीबोर्ड की थोड़ी सी और जानकारी आपको दूंगा मैं। So guys, this is Magic Eagle RGB keyboard for gaming and anything. Focus, Baba, focus. In this keyboard, you will get 8 different type of RGB light pattern. So I will show you first one. Press F function and 1. So you will get this kind of light pattern. Then press function button plus Q. So you will get second. Third one, yeah, you will get full red color, green color and blue color multiplay. Fourth one, that is good. Wow. Next, wow. Next, this is 7th one, right? Yeah. So you will get only red in left side of keyboard. Next and last, this is the best lighting ever. When you press the keyboard, the lights blink in different color on different key press. So you will feel like a DJ. तो कभी कभी आपको डीजे बनने का शौक हो तो ये लाइट पैटर्न आपको मजा कराएगा। सो फाइनली मुझे एक कीबोर्ड मिल चुका है। इसकी प्राइस है Amazon पे 2490 रुपीज। सो Amazon इज द बेस्ट टू बाय दिस प्रोडक्ट। सो आपको बहुत सारी लाइट के साथ एडिटिंग करने में, गेम खेलने में आपको बहुत ही मजा आने वाला है कीबोर्ड के साथ। सो थैंक यू फॉर वाचिंग एंड कीप एंजॉयिंग। या और मुझे पता है मैं काफ़ी टाइम के बाद कुछ वीडियो लेके आया हूँ क्योंकि मुझे वैसे भी अनफॉर्चुनेटली टाइम नहीं मिल रहा था। सो मैंने सोचा कुछ नया खरीदते हैं, कुछ नया लोगों को बताते हैं। और आप भी ज़रूर जाइएगा, बाय करिएगा प्रोडक्ट थ्रू Amazon, Flipkart, वेयर यू वांट। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इसी के साथ और भी आगे मैं वीडियो लाते रहूँगा और कुछ नया करते रहेंगे।